बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, वेलकम टू ड्यू राइट्स चैनल। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं पत्रियाटा वैली के टूर की एपिसोड 2, या आप कह सकते हैं कि लास्ट एपिसोड। व्यूअर्स, आई मस्ट थैंक यू ऑल फॉर योर एक्स्ट्राऑर्डिनरी, फिनोमिनल, ट्रेमेंडस, फैंटाबुलस एंड बियॉन्ड द लिमिट्स फैंटास्टिक रिस्पॉन्स ऑन आवर फर्स्ट एपिसोड ऑफ द टूर टूवर्ड्स पत्रियाटा वैली। ओके व्यूअर्स, वी वर जस्ट हेडिंग टूवर्ड्स आवर होम व्हेन वी वर captivated by this beautiful road and the eye-catching sceneries around it. Baba suggested that I should take a walk there and Baba would capture these beautiful sceneries in the eye of the camera. Viewers, first of all, I, being mesmerized by this astounding beauty, must say that no one in this world can provide you such fresh and eye-catching environment except El Almighty. I have staunch faith that no man can make only a thin blade of grass other than Allah Almighty. Viewers, I have seen some places where there is silence, but that silence makes you sad and irritates you without no reason and lacks peace. Comparatively, nature provides you silence which has refreshing, calming, cherishing and blissful peace. It will be absurd to say that human beings accompanied by nature don't enjoy, and it is totally impossible. Sometimes in hilly areas, the effulgent and lustrous sky will make you exuberant, mirthful and jocund. These dancing trees, cold weather, amazing cloudy sky, lush green blades of grasses, chirping birds, mountains, often drizzling and air playing celestial symphonies will captivate your soul and you will be the happiest person on this earth. Just imagining that if the scene is so charming, then how charming will be the creator of the scene, Allah. Viewers, we must thank Allah Almighty that Allah Almighty has blessed us human beings with a lot of presents. And viewers, you know, life is very busy nowadays. People have hardly any time to do excursion, to relax themselves. I know it is up to some extent possible in villages, but in cities, it is totally impossible. Viewers, this is because in cities, people are finding their livelihood, and in search of finding their livelihood, they forget that their health is also mandatory besides earning a good livelihood. Gradually, their life becomes very, very busy and they have no time to go out. They have no time to take in fresh oxygen. Viewers, fresh oxygen is very much important for human health. A few days back, I was watching a video in which a woman was talking about some medicines everyone can easily afford. In those medicines, she talked about taking in fresh oxygen, exercising, seeing the nature, the beauty, and refreshing your soul. For those persons who are taking these medicines, they are just wonderful and I really appreciate them. And viewers, to those persons who are not taking these medicines, I wanna tell you that if these medicines give you a bundle of enjoyment and they improve your health, then it must be a necessity, not a mandate, but a necessity for them to visit these beautiful places, to visit gardens, to take in fresh oxygen, because fresh oxygen helps in maintaining your health and it purifies your soul. It makes your brain fresh. Viewers, अब हम पहाड़ से मज़ीद नीचे उतर आए हैं। वैसे ही हम drive कर रहे थे तो हमने देखा कि ये भी एक खूबसूरत मंजर था। मैंने बाबा को कहा कि आप stairs से ऊपर चढ़ें और मैं आपकी हाइकिंग की वीडियो बनाती हूँ। पहले मैंने कहा कि मैं इन मनाजिर को शूट कर लूँ क्योंकि ये बहुत अच्छे थे। व्यूअर्स, इफ यू आर लाइकिंग दिस वीडियो देन सब्सक्राइब आवर ड्यू राइट्स चैनल, हिट द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट आवर लेटेस्ट नोटिफिकेशंस एज सून एज पॉसिबल। लाइक आवर वीडियो, शेयर इट टू योर फैमिली एंड फ्रेंड्स एंड डू कॉमेंट टू लेट अस नो हाउ डू यू फील अबाउट आवर वीडियो। नाज़रीन,
अब हम मजीद हाइकिंग करके यहाँ पर आ चुके हैं। पहाड़ पर यहाँ से मंजर बहुत हसीन है। व्यूअर्स, ये जो आप देख रहे हैं ये धुंध नहीं है बल्कि ये बादल हैं। जी हाँ, इस सफर में बादल हमारे हम सफर बन गए हैं। बादलों की हमराही में हम हाइकिंग करते चले जा रहे हैं और इस वजह से हमारे सफर के हुस्न में और उसकी दिलकशी में मजीद इजाफा हो गया है। व्यूअर्स, आप ये वीडियो देख के यकीनन यहाँ की ठंड को महसूस कर रहे होंगे, आप इस वीडियो से लुत्फ अंदोज हो रहे होंगे। व्यूअर्स, ऐसे सीन्स ज्यादातर यहाँ पर मौजूद नहीं होते लेकिन अक्सर ये सीन्स सावन में पत्रियाटा में देखने को मिलते हैं। और व्यूअर्स, ये ख्याल कि ये मेरे अपने पाकिस्तान में पत्रियाटा है ये मुझे बहुत ज्यादा खुश करता है। व्यूअर्स, ना सिर्फ ये कि ये ट्रिप बहुत ज्यादा हसीन था बल्कि ये कि ये ट्रिप मेरे लिए बहुत ज्यादा एडवेंचरस था क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में इससे ज्यादा हाइकिंग पहले कभी नहीं की। यहाँ पर हमने हाइकिंग की और हम हाइकिंग करते चले जा रहे थे। व्यूअर्स, कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसके लिए वो मेहनत करता है। और व्यूअर्स, ऐसा ही हुआ कि जितनी ज्यादा हमने हाइकिंग की उतने खूबसूरत, दिलकश और दिल को मोह लेने वाले मनाजिर हमें देखने को मिले जिन्होंने हमारी रूह को फरहत बख्श एहसास दिया और हमारी आंखों को ठंडक और ताजगी बख्शी। व्यूअर्स, आप सब भी इधर आए, आप सब भी फ्रेश हो और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप सब खुश होकर और फ्रेश होकर अपने घरों को लौटेंगे। व्यूअर्स, जाने का दिल तो नहीं कर रहा था लेकिन हमने बहुत ज्यादा इंजॉय किया और वैसे भी आपको पता है कि हिली एरियाज में रात होने से पहले पहले आपको अपने घर को लौटना होता है। व्यूअर्स, अब हम अपने घर जा रहे हैं। रास्ते में बहुत बादल हैं, बादलों की वजह से कुछ नजर नहीं आ रहा और मैं बाबा को सैल्यूट करूंगी कि वो इतने बादलों में अल्लाह ताला के हुक्म से ड्राइव करके हमें हमारे घर लेके गए। और व्यूअर्स, ये बिल्कुल ऑब्वियस था कि इतनी ज्यादा हाइकिंग करने के बाद हमें शिद्दत से लग गई और इसके लिए जाहिर है अब हम पहाड़ों पर थे और आसपास कोई रेस्टोरेंट नहीं था लेकिन खुशकिस्मती से हमें एक रेस्टोरेंट मिल गया जिसका नाम था चाय कप और गपशप। इट वाज रियली लग्जूरियस और मेरी हैरत थी कि पहाड़ों में यानी जहां पर कुछ नहीं था वहां पर ये लग्जूरियस रेस्टोरेंट था और अल्लाह ताला की तरफ से वाकई में ये गनीमत थी। वहां पर बच्चों के लिए प्ले एरिया भी था, बैठने के लिए मुनासिब इंतजाम भी थे और अंदर बेस्ट इंतजाम थे। हम लोगों ने वहां पर बहुत ज्यादा एंजॉय किया। जैसा कि मैंने आपको कहा था, ये रेस्टोरेंट इस जगह पर बहुत ज्यादा लग्जूरियस है और व्यूअर्स, इस रेस्टोरेंट के ओनर्स ने जिन्होंने ये जगह सिलेक्ट की रेस्टोरेंट बनाने के लिए, मैं उनकी कोशिश को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करती हूँ क्योंकि यहाँ पर एक तो ये कि जो ट्रेवलर्स गुजरते हैं वो बहुत ज्यादा थके हुए होते हैं और उनको भूख भी लगी होती है। यहाँ पर प्रॉबेबली हमने कोई रेस्टोरेंट नहीं देखा लेकिन इस जगह पर रेस्टोरेंट होना रेस्टोरेंट वालों के लिए भी और ट्रेवलर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा गनीमत है।
इज हमारी चिकन कड़ाही आ चुकी है। व्यूअर्स, इस रेस्टोरेंट चाय कप और गपशप की स्पेशलिटी ये थी कि यहाँ पर बैल्कनी थी, बैल्कनी के सामने बादल ही बादल थे और बादलों की मौजूदगी की वजह से चीड़ के दरख्त हमें तो फेडेड नजर आ रहे थे लेकिन कैमरा उनको कैप्चर करने से कासिर था। व्यूअर्स, हमने यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंजॉय किया, यहाँ पर सोफ़ा लाइक चेयर्स थी जिन पर बैठ कर हमने रेस्ट किया, हमने कुदरत का मुशाहिदा किया और व्यूअर्स रियली इट वॉज अ रिवॉर्डिंग विजिट इंडीड। यहाँ पर बैठकर जो सुकून और रिलैक्सेशन हासिल हो रही थी इट वॉज बियॉन्ड द लिमिट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ड्यू राइट चैनल। व्यूअर्स, सबसे पहले तो ये कि आज का दिन आप कह लें कि मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी ईद पर इतना इंजॉय नहीं किया एक्सकर्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना मैंने इस ईद पर किया है। मुझे ऐसा फील होता था जैसे कोई ख्वाब है, यानी इतने खूबसूरत नज़ारे। और एक होता है ना कि एक साइलेंस और पीस, एक और चीज़ या जहाँ सन्नाटा होता है बाज़ूकात वहाँ पीस नहीं होता, और जहाँ पर सन्नाटा हो, फ्रेशनेस हो, पीस हो, वो जगह आपके लिए किसी जन्नत से कम नहीं होती। और मेरे ख्याल में मैंने ये सारी चीज़ें पत्रियाटा के खूबसूरत नज़ारों में पाई। यहाँ पर पीस भी था, सन्नाटा भी था, फ्रेशनेस भी थी और एक अलग तरह की एनर्जी और एक अलग तरह का खूबसूरत सा एहसास पोशीदा था जिसने हमारी ईद को मज़ीद रंगीन बना दिया। और व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि हम इस वक्त बादलों पे हैं। बाबा, ये होटल की बालकनी से दिखाएं ज़रा ये सारे बादल। चिकन कढ़ाई बहुत अच्छी थी। और ये जो नॉर्दर्न एरियाज़ का ट्रिप होता है ना, इसकी अलग ही बात होती है। तो आप भी कोशिश किया करें कि इस्लामाबाद रहने वालों को, ख़ास तौर पर कहती हूँ क्योंकि इस्लामाबाद रहने वाले और पत्रियाटा और अयूबिया, मरी, नथिया गली, घोड़ा गली, ये इलाके बहुत करीब करीब हैं। तो इस्लामाबाद वाले अगर वहाँ घूमते हैं तो यहाँ ज़रूर आए, क्योंकि मैं 100% श्योर हूँ कि जितना इंजॉय आप लोग यहाँ कर सकते हैं, इस्लामाबाद की बिल्डिंग्स नो डाउट वहाँ पर एक अलग एलिगेंट ब्यूटी है, लेकिन उसको हट कर अगर आप नेचर इंजॉय करना चाहते हैं और ज़िंदगी बिल्कुल आप अपने फुलेस्ट फॉर्म पे जीना चाहते हैं तो मैं आपको कहती हूँ आप पत्रियाटा, अयूबिया, मरी, नथिया गली, घोड़ा गली आएँ, क्योंकि ये इलाके बहुत खूबसूरत हैं। जो पत्रियाटा के नज़ारे हैं व्यूअर्स, उनको देख के आप बिल्कुल स्पेल बाउंड हो जाएंगे, खासकर चेयर लिफ्ट के नीचे का जो सारा नज़ारा है पत्रियाटा में। और ख़ास तौर पर व्यूअर्स, मेरी मदर को ये इलाके बहुत पसंद है। मैंने और बाबा ने 100% अगर इंजॉय किया तो मेरी मदर ने 1000% इंजॉय किया, बिकॉज शी इज़ अ ट्रू नेचर लवर। और यहाँ पर आके तो वो बिल्कुल फ्रेश हो जाती है, माइंड खुल जाता है उनका। अगर आपको हमारी ये वीडियो, हमारी ये मेहनत, एक्सकर्शन और सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो हमारे ड्यू राइट चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन के साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी ताज़ा तरीन वीडियोज़ आपको बरवक्त मिलती रहें। हमारी वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें और उन्हें भी बताएं कि हमने ईद पर कैसे इंजॉय किया और वो भी कैसे इंजॉय कर सकते हैं। अब अम्मा भी आ चुकी हैं एंड हर लॉफ्टर्स आर माई लाइफ, वो भी बैठी हुई हैं यहाँ पर बालकनी में हमारे साथ इंजॉय कर रही हैं। व्यूअर्स, आ
आज का दिन बहुत ज्यादा अच्छा था, हमने बहुत ज्यादा इंजॉय किया, हर चीज बहुत अच्छी थी, हमारी एक्सकर्शन बहुत अच्छी थी और ये दी बेस्ट ईद थी। व्यूअर्स, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि पहाड़ों में बहुत ज्यादा लोग मुकीम हैं, और व्यूअर्स आप देख सकते हैं कि रात को जब वो लोग अपने घरों को रोशन करते हैं, तो जब हम लोग यानी ट्रेवलर्स रोड से उन पहाड़ों पर देखते हैं, तो उनके घरों में लाइट्स देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे तारे जमीन पर उतर आए हैं। व्यूअर्स, ये बहुत ज्यादा खूबसूरत मंजर है और रात के वक्त पहाड़ जगमग जगमग लगने लगते हैं। व्यूअर्स, अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा तो हमारे ड्यू राइट्स चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन के साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी ताज़ा तरीन वीडियोस आप तक जल्द अज जल्द पहुंचती रहें। हमारी वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। व्यूअर्स, हमारी इस वीडियो पर कॉमेंट करें और बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, हमें और मजीद किस किस तरह की वीडियोज, कैसे कैसे व्लॉग्स बनाने चाहिए। जहाँ रहें खुश रहें, अपना और दूसरों का बहुत सा ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।